दोस्तों, आप भी एरोप्लेन में जरूर सफर करना चाहते होंगे, पर क्या आप जानते हैं कि एरोप्लेन का कलर व्हाइट ही क्यों होता है? जैसा ही आप जानते ही होंगे, एरोप्लेन आसमान में बहुत ऊपर उड़ता है और वहाँ पर एरोप्लेन काफी ज्यादा सनलाइट के एक्सपोजर में होता है। और ये तो आपको पता ही है, व्हाइट कलर सनलाइट को अब्सॉर्ब नहीं करता और तो और इससे एरोप्लेन की बॉडी गर्म भी नहीं होती और व्हाइट कलर से एरोप्लेन सन रेडिएशन से भी बच जाता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और ऐसे अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।